देख सकते हैं मटन परोसा जा चुका है और यहाँ पे थोड़ा सा चर्बी वगैरह भी आपको देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं पूरा क्वांटिटी में आपको यहाँ पे मटन देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ लक्ष्मी मटन होटल में। और ये देख सकते हैं अभी मटन डलवा रहा है। बताते हैं आप लोग किस तरह का मटन का टेस्ट लगता है। सुपर लग रहा है टेस्ट, दोस्तों बताइए आप। मटन यहाँ का पूरा घर का जैसा रहता है, पूरा घर जैसा रहता है ना। हाँ, पूरा घर। स्वागत है फ्रेंड्स रांची संदीप ब्लॉग्स में। तो आज हम आपको लेकर आए हैं गाइस बहुत ही स्पेशल, आज मटन खिलाने वाले हैं। देख सकते हैं अभी हम लोग खोटी रोड में हैं और लक्ष्मी मटन चावल, जहाँ पे स्पेशल मटन मिलता है और चावल मिलता है। और यहाँ का जो टेस्ट रहता है वो घर जैसा रहता है और देहाती मटन का यहाँ टेस्ट ही अलग रहता है। तो यहाँ पे दावा किया जाता है कि यहाँ पे देहाती मटन खिलाया जाता है और काफ़ी टेस्ट रहता है। चलिए यहाँ पे जाके देखते हैं और ट्राई करते हैं कि यहाँ का मटन कैसा रहता है और लोगों से भी जानते हैं कि यहाँ मटन का टेस्ट कैसा रहता है। और आप लोगों को दिखाने वाले हैं काफ़ी शानदार और देहाती मटन। और एकदम देरी ना करते हुए हम करते हैं वीडियो को शुरू, और वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, तभी मजा आने वाला है। चलिए देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से लोकेशन देखने को मिलेगा लक्ष्मी मटन चावल। और यहाँ भैया जीरा है, ये जीरा है, जीरा डाल रहे हैं। हाँ ठीक है, देख सकते, ये देख सकते दोस्तों अभी जीरा डाला रहा है। ये मिर्चा रहा है ना, मिर्चा डाल दिए। और ये लहसुन वगैरह भी डालते हैं ना, फौरन ही लहसुन डाल दिए। देख सकते दोस्तों अभी लहसुन डाला रहा है। अब डलाएगा भाई प्याज, प्याज डाल रहे हैं। ये प्याज है ना। अब इसको पूरा लाल होने तक भूंजिएगा ना। हाँ, अभी प्याज वगैरह सारा कुछ भुंगा रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। प्याज वगैरह भुंजा गया ना भैया, और भुंजेगा? भुंजा गया, भुंजा गया। ये देख सकते हैं दोस्तों पचौनी, ये क्या क्या है यहाँ पे? ये पचौनी है ना, है पचौनी है, फेफड़ा पचौनी है और कलेजी भी है ना। हाँ, और पोट कलेजी है, सारा कुछ जो भुनने वाले दोस्तों देख सकते हैं। चलिए भैया डालिए। ये देख सकते हैं दोस्तों अभी पोट कलेजी सारा कुछ भुना रहा है। ये खाने में काफ़ी टेस्टीदार लगता है, लोगों को बहुत पसंद लगता है ना। हाँ इसको खाने के लिए स्पेशल दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं ना भैया। हाँ। ये देख सकते हैं अभी पोट कलेजी और फेफड़ा है। कौन कौन सा है? ऑर्डर दिया है। अच्छा, ऑर्डर दिया गया है ना। ये देख सकते हैं अभी पोट कलेजी और फेफड़ा वगैरह सारा कुछ यहाँ भुना रहा है दोस्तों। और इसे खाने में काफ़ी टेस्टदार लगता है और काफ़ी टेस्ट लगता है। ये कभी अगर कोई खाए होंगे तो एक बार कमेंट में जरूर बता दें कि कौन कौन खाए हैं ये सब पोट कलेजी। और यहाँ पे पोट कलेजी भी है क्या? हाँ, सब है, इसमें हमेशा है, सब कुछ है ना। ये देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मसाला वगैरह सारा कुछ डाला गया है। आप डलाने जा रहा है मसाला, मसाला वगैरह डाल दिए हैं, देख सकते हैं। ये लगभग भुंजा गया दोस्तों, अब ये खाने लायक हो चुका है। प्लेट चावल हुआ ना जी। अच्छा, ये कितना रुपए का आता है आपका फुल प्लेट चावल? 160। 160 रुपये का आता है ना। देख सकते हैं फुल प्लेट चावल है। और इसमें कितना पीस रहता है? 2 पीस। 2 पीस रहता है ना। ये देख सकते हैं दोना का पत्तल जो है, सखुआ का पत्तल में आपको ये दिया जाएगा। और ये चटनी रहा ना जी, ये चटनी है, धनिया चटनी है, प्याज हुआ ना। हाँ। अच्छा, सारा कुछ मिक्स रहता है आपके पास। और देख सकते हैं अभी चिप्स डला रहा है। ये अपने हाथों से बनाते हैं, देहाती मटन का रहता है ना। हाँ, देहाती। सारा देहाती रहता है। ये रहा इनका मटन और देख सकते हैं अभी परोसा जा रहा है मटन और गर्मा गर्म अभी मटन निकाला जा रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा तेरा एक ही जगह। ये 2 पीस रहा ना, एक बड़ा साइज भी इनका बहुत बड़ा बड़ा है मटन का। ये देख सकते हो दोस्तों, ग्रेवी भी काफ़ी शानदार है। तो अपने हाथ से बनाते हैं ना मैडम जी। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरा चैनल में। और ये बता दीजिए कि होटल का लोकेशन सबसे पहले बता दीजिए। हवाई नगर पेट्रोल पंप के पास, पेट्रोल पंप। इसको सेठियारी टोली बोला जाता है। तो आइडिया कहाँ से आया? मतलब मटन ही बना है, ऐसा बात नहीं कि मुर्गा भी बनता है।
जो सस्ता सुविधा में आदमी बेचता है, तो आदमी मटन का कहाँ से इतना महंगा है तो पर भी आदमी खिला रहे हैं आप, और ये देहाती स्टाइल में। ये आजकल है कि सब मटन का ज्यादा शौकीन है, अच्छा अच्छा, इसीलिए। इसीलिए यार ये एरिया में नहीं था। तो पहले आप क्या करते थे मटन? मेरा है उसका दुकान बिरसा चौक में। मतलब आप बिजनेसमैन ही है? हाँ, मेरा अच्छा। 15 साल से है बिरसा चौक। 15 साल से आप बिजनेस ही कर रहे हैं? हाँ, वहाँ पे लक्ष्मी उसका दुकान है। क्या नाम हुआ आपका? मेरा करुणा नाम है। अच्छा, मटन के साथ और क्या क्या रखते हैं? सिर्फ मटन रखते हैं? अभी तो फिलहाल मटन है, लेकिन मछली बनाएंगे। अच्छा, मटन वगैरह सारा कुछ रखता है, मतलब देहाती मटन रहता है? हाँ, देहाती मटन रहता और वो टाइमिंग क्या रहता है थोड़ा आपका? है 10 बजे से शाम 4:30 तक। 4:30 बजे तक। जी। और किस किस तरह का, मतलब जो चावल का मटन के साथ चावल देते हैं, तो हाफ प्लेट फुल प्लेट क्या रेंज है आपका? हाफ का 100 है। हाफ का 100 है। 100 और फुल 160। फुल में कितना पीस रहता है? 2 पीस। 2 पीस। और 2 पापड़ पीस रहता है, चटनी सारा कुछ रहेगा, सलाद वगैरह सारा कुछ हाँ, रहेगा। सब रहेगा। और हाफ प्लेट में 100 रुपये। 100 रुपया। और कुछ मेनू है आपके पास? नहीं, अभी तो फिलहाल वही है। अभी नहीं, मछली नहीं बनाए हैं, मछली बनाएंगे तो अच्छा। करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको मटन चावल जो मिलेगा काफ़ी चीप एंड बेस्ट और देहाती स्टाइल में मिलने वाला है दोस्तों। यहाँ पे आपको घर का फील होने वाला है, तो एक बार यहाँ पे आके ट्राई जरूर कर लीजिएगा। तो आप लोगों को क्या बोलना चाहते हैं कि आके ट्राई एक बार करें? आए, जरूर से जरूर आए, एक बार ट्राई करें। अच्छा। जब तक खाइएगा नहीं तो पता कैसे चलेगा? हाँ, सही बात है। खाएं उसके बाद ही पता चलेगा ना कि क्या है क्या नहीं है। सही है। तो ठीक है, आप लोग देखिए, यहाँ पे आइए, एक बार ट्राई कीजिए, टेस्ट कीजिए। और लोकेशन एक बार फिर से बता दीजिएगा जहाँ पे लोकेशन है हवाई नगर पेट्रोल पंप के सामने, सेठियारी टोली। क्या नाम है होटल का? लक्ष्मी मटन चावल। लक्ष्मी मटन चावल। देख सकते हैं दोस्तों, तो आप यहाँ पे एक बार आइए और ट्राई कीजिए किस तरह का मटन चावल बनता है, और कमेंट में जरूर बताइए कि यहाँ का जो होटल कैसा लगा आप लोग को। चलिए, ठीक है मैडम, नमस्ते। नमस्ते। ये देख सकते हैं दोस्तों मटन, और काफ़ी देहाती स्टाइल में मटन आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों। और ये काफ़ी शानदार और काफ़ी लाजवाब है। थोड़ा सा दिखाइएगा भैया, पीस दिखाइएगा कितना बड़ा बड़ा आपका साइज रहता है। और इनका साइज देख सकते हैं, इस तरह का साइज देखने को मिलेगा। और वो चूस्ता चरबोदा है, क्या है वो? बिक गया है। अच्छा, वो बिक गया है। और क्या क्या आइटम है, मतलब क्या क्या आपको क्वांटिटी, मतलब एक बार में कितना बना लेते हैं आप लोग? 8 केजी 10 केजी 8 केजी 10 केजी बना लेते हैं ना। तो देख सकते हैं इस तरह से इनका क्वांटिटी रहता है, और काफ़ी बड़ा बड़ा साइज रहता है मटन का, और इनका टेस्ट भी काफ़ी शानदार है। ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको मटन मिलने वाला है, और काफ़ी टेस्टी और काफ़ी बड़ा बड़ा शानदार मिलने वाला है, देख सकते हो दोस्तों। और इस तरह से बड़ा बड़ा क्वांटिटी रहता है इनका मटन का। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो मटन मिलता है वो काफ़ी टेस्टदार रहता है। भैया, यहाँ का मटन कैसा रहता है, सो बताइए आप। मटन यहाँ का पूरा घर का जैसा रहता है, पूरा घर जैसा रहता है ना? हाँ, पूरा घर का टेस्ट है। और मटन का साइज देख सकते हैं, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। मटन का साइज तो बहुत अच्छा है, बड़ा है। बड़ा है ना? बड़ा है, रोगन भी बहुत अच्छा है। कितना दिन से खा रहे हैं आप? जब से यहाँ खुला है हम तो रेगुलर आते हैं। रेगुलर आते हैं ना? हाँ, अच्छा टेस्ट है इसके लिए। अच्छा, पूरा भरपेट खाना मिल जाता है? भरपेट खाना मिलता है, चावल भी साफ एकदम बढ़िया चावल है। बढ़िया चावल मिल जाता है। हाँ, अच्छा चावल यूज होता है। ये देख सकते हैं, चावल का इस तरह टेस्ट क्वांटिटी भी है। रहता है, और मटन भी दोना में दिया जाता है। ये सतुआ का पत्ता रहता है ना? हाँ हाँ हाँ। तो दोस्तों, अभी चावल लग रहा है मेरे लिए, और अभी ये प्लेट के ऊपर आपको देखने को मिलेगा ये सतुआ का पत्ता का जो पत्तल होता है वो यहाँ पे आ चुका है, और अभी इसमें चावल चढ़ चुका है दोस्तों। देख सकते हैं गर्मा गर्म चावल अभी यहाँ पे परोसा जा रहा है, और ये रहा चावल। उसके बाद यहाँ पे जाएगा, देख सकते हैं अभी सलाद जाने वाला है, और ये है सलाद और प्याज है, और प्याज, उसके बाद चटनी जो काफ़ी टेस्टदार रहता है, खाने के साथ खाना का टेस्ट चेंज कर देता है। ये डाला गया है, और क्या है, चिप्स है मैम ना? ये चिप्स है, और इसमें डालने वाले हैं मटन ना। ये देख सकते हैं अभी मटन, और देख सकते हैं अभी मटन डाला रहा है दोस्तों। ये देख सकते हैं अभी इसमें परोसा जा रहा है मटन, और मटन का क्वांटिटी देख सकते हैं इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं अभी मटन परोसा जा रहा है। चलिए इसे टेस्ट करके देखते हैं, और कैसा लगता है वो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो भैया, मैं लक्ष्मी मटन चावल का कैसा लगा खाना? खाना बहुत स्वादिष्ट है। अच्छा, मटन कैसा है? मटन लगा घर का मटन। और साइज कितना है मटन साइज का? भी बढ़िया है। बढ़िया साइज है ना? यहाँ पे लक्ष्मी मटन होटल में काफ़ी मस्त मटन बना है वो देहाती स्टाइल में बना है। तो चलिए हम लोग टेस्ट करके देखते हैं, और कैसा लगता है मटन का टेस्ट वो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ गाइस। ये देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे मटन आपको देखने को मिलेगा, और इस तरह का क्वांटिटी में आपको देखने को मिलेगा मटन, और ये है चावल,
ये देख सकते हैं, ये चावल है और प्याज वगैरह और जो धनिया का चटनी है वो आपको देखने को मिलेगा, और चिप्स वगैरह सारा कुछ देखने को मिलेगा। और उसके पास इनके पास देख सकते हैं नीचे आपको यहाँ पे झोर ना चुहे, इसीलिए यहाँ पे नीचे प्लेट दिया गया है, जिससे यहाँ पे आपको यहाँ पे रसा वगैरह चुहे ना, जिससे आपका मतलब गंदा ना हो या टेबल वगैरह, इसीलिए यहाँ पे काफ़ी सेपरेट यहाँ दिया गया है। चलिए इसे टेस्ट करके देखते हैं कैसा लगता है। तो देख सकते हैं इस तरह का साइज़ होता है इनका इस साइज़ थोड़ा सा दिखाइए मैडम, साइज़ दिखाइए। आदमी को लगेगा कि साइज़ छोटा छोटा रहता है, मटन का ये देख सकते हैं काफ़ी बड़ा साइज़ आपको देखने को मिलेगा मटन। चलिए इसे टेस्ट करके देखते हैं और बताते हैं आप लोग किस तरह का यहाँ मटन का टेस्ट लगता है। सुपर लग रहा है टेस्ट, ऐसा लग रहा है कि घर में हम खा रहे हैं, उस तरह का टेस्ट यहाँ पर लग रहा है। और थोड़ा सा ग्रेवी का टेस्ट भी मैं थोड़ा सा टेस्ट कर लेता हूँ। शानदार, इस तरह का टेस्ट मटन तो हम लोग बहुत खाए हैं, लेकिन यहाँ का जो मटन है वो काफ़ी स्पेशल है। और ये देख सकते हैं इनका जो साइज़ है काफ़ी बड़ा बड़ा साइज़ रहता है इनका, और मटन जो टेस्ट आता है वो घर जैसा लगता है, पूरा देहाती जैसा बनाया हुआ है। और शानदार टेस्ट है यहाँ का मटन का। और बहुत ऐसा मटन होता है, एक मटन दुकान में वो अच्छा से मटन नहीं सीखता है, लेकिन इनका मटन बहुत ही अच्छा से बॉयल हो चुका है और अच्छा से सीख चुका है, तो खाने में भी काफ़ी सॉफ्टली लग रहा है। ऐसा नहीं कि आपको पूरा टाइट लगेगा, और इनका देहाती जैसा मटन फील हो रहा है, और साइज़ भी काफ़ी बड़ा बड़ा है। और मुझे लगता है कि ये मटन का जो क्वांटिटी बनाते हैं काफ़ी अच्छा मात्रा में बनाते हैं, और मसाला भी आपको घरेलू यूज किया यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपको मार्केट वाला ज़्यादा मसाला यहाँ पर ला के दिया गया है, यहाँ घरेलू मसाला वगैरह सारा यूज होता है, जिससे आपका पेट वगैरह ख़राब ना हो। स्वाद तो काफ़ी सुंदर लगा यहाँ का मटन का। चलिए दोस्तों, यहाँ का जो मटन का जो रेसिपी है वो कैसा लगा वो कमेंट में ज़रूर बता दें। और अगर आप इधर से गुजर रहे हैं खूंटी रोड से, तो एक बार लक्ष्मी मटन चावल जो होटल है वहाँ पे आके घुस के एक बार टेस्ट जरूर कर लें, तो आप लोग को खुद पता चल जाएगा कि यहाँ का मटन का टेस्ट कैसा है। और यहाँ पे चावल भी भरपेट मिलता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि आपको भरपेट चावल नहीं मिलेगा दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा वो कमेंट में जरूर बता दें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जाता है, तब तक के लिए हम ये चावल और मटन को करते हैं ख़त्म, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अभी के लिए अलविदा चाहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।